हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम घूमने जा रहे हैं बादलगिरी वाटरफॉल। देखिए, जाने का टाइम में बहुत सारा जंगल, ये पूरा बहुत जंगल है। यहाँ हम जा रहे हैं आज घूमने के लिए। जाते जाते बहुत सारा जंगल, यहाँ हाथी भी आता है, हाथी क्रॉस करता है। देखिए यहाँ से बहुत सा पूरा सिनेमैटिक व्यू। यहाँ पहाड़ को काट के बनाया गया है रोड। ये सोलगुड़ा जाने का रास्ता है। यहाँ ऊपर से देखोगे तो पूरा सिनेमैटिक व्यू आता है साइड में। ये यहाँ बड़ा बड़ा टर्निंग भी है, जैसे कि हम जा रहे हैं। हम क्रॉस कर चुके हैं। यहाँ आगे एक गांव पड़ता है, इसका नाम है सोलगुड़ा बोलते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हम फाइनली पहुंच चुके हैं वाटरफॉल पर, बादलगिरी वाटरफॉल। देखिए इसका व्यू कैसा है, बहुत अच्छा लग रहा है। आगे यहाँ बहुत ऊंचा से पानी गिर रहा है, बहुत सारा गिर रहा है। देख के तो थोड़ा डर लग रहा है। नीचे है बहुत अच्छा व्यू, देखते रहिए। हम थोड़ा नहा लेते हैं, इसके बाद मिलेंगे। ओके फ्रेंड्स।